तो गाइस कल रात में मैं घर जा रहा था तो रास्ते में मेरा पेट्रोल खत्म हो गया। तो मैंने सोचा गाड़ी को कहीं रास्ते में छुपा देता हूँ और कल सुबह पेट्रोल लेके आऊँगा और गाड़ी को घर ले जा लूँगा। तो गाइस सुबह आकर देखा तो मेरी गाड़ी का साला इंजन ही गायब हो गया। साला अब समझ नहीं आ रहा है मेरे कि मैं गाड़ी घर ले जाऊँ कैसे। गाइस मेरा पापा मेरे को नहीं छोड़ेगा, बोला था मेरे को साइकिल से चलेगा। आज मैं अपनी बात डालूंगा। आज मैं मर गया भैया। क्यों मर गया? कोई को मत बुलाना। नहीं मैं चलो।